अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो हमारी बड़ी अहम है, जिसमें आज मैं बताने जा रहा हूँ कि लकड़ी में पड़ने वाले जो ये क्रैक्स हैं, इनका क्या हल है। क्योंकि हमारा ज़ाती तौर पे फर्नीचर फील्ड में इसका एक काफ़ी एक्सपीरियंस है। काफ़ी इसमें कंप्लेन भी आती है कि जो साइड टेबल के टॉप हैं, अगर वो लकड़ी के लगे हुए हों, या ड्रेसिंग का टॉप अगर लकड़ी का लगा हुआ हो, उनमें अक्सर जो है ना वो क्रैक्स पड़ जाते हैं। उसमें क्रैक पड़ जाते हैं, या जो बेड की बड़ी साइड है उसमें जो जोड़ हैं वो जोड़ जो हैं वो फट जाते हैं। और बेड की जो छोटी साइड है उसके ऊपर की जो पट्टी है, जिस तरह बेड की ये छोटी साइड है उसके ऊपर की जो पट्टी है ये अक्सर जो है ना ख़राब हो जाती है, रफ़ हो जाती है। यहाँ पे शीट लगी हुई हो, एमडीएफ शीट लगी हुई हो, तो इसका बुरा सा निकलने लगे। क्योंकि हम ज़्यादातर यह है कि छोटी साइड हमारी ज़्यादा इस्तेमाल होती है, उस साइड पे पैर लटका के बैठे हुए होते हैं, या उस साइड पे ज़्यादा बैठते हैं, उस साइड पे ज़्यादा ख़राबी बनती है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि जो जोड़ है, अगर हम किसी पॉलिश वाले को बुलाएं, कहें कि जी ये जो क्रैक्स आ गए हैं, जोड़ खुल गए हैं, इसका हमें कोई हल बताएं, वो पॉलिश करेंगे। पॉलिश से पहले उस पर वहाँ पे पुटीन की फिलिंग कर देते हैं। ये पुटीन की फिलिंग कर देंगे, वहाँ पे गिल्लू और बूरा मिक्स करके जो है वो उस जोड़ में लगा देंगे। वक्ती तौर पे जो है वो जोड़ जो है फिल कर जाते हैं। फिलिंग मकसद नहीं है इस जोड़ का। ये हो जाए, ये देखें हम लकड़ी का आपके सामने क्रैक है। इसी तरह ये एक विनियर शीट है, जो फर्नीचर शीट है, इसमें ये जो स्पॉट बने हुए हैं काफ़ी ये गहरे हैं, इसको मैं कवर करके दिखाऊंगा। अच्छा, मैं कह रहा था कि मकसद ये नहीं है कि इसकी हम फिलिंग करें, मकसद ये है कि इस जोड़ को हम यहाँ पे रोकें, ये यहाँ पे रुक जाए, आगे इसकी जो ये क्रैक आगे जा रहा है ये आगे ना जाए, इसको हम यहीं पे फिल करें और इसको ऐसा करें कि ये लकड़ी से भी ज़्यादा हार्ड और मजबूत हो जाए। अच्छा, ये मैं आपको करके दिखाऊंगा। हमारी ये प्रोडक्ट है जिसमें मैं आपको दिखाता हूँ, वुड पाउडर है, इसमें वुड पाउडर, ये वुड पाउडर है, साथ ये एक्स्ट्रा फास्ट ग्लू है, और ये एक सैंड पेपर का 6 इंच का सैंड पेपर का पीस है। इसके साथ मैं आपको ये जोड़ कवर करके दिखाऊंगा। हमारे घरों में ज़्यादातर जो है वो बेड की छोटी साइड पे ये ज़्यादा प्रॉब्लम बनती है। मेरा ज़ाती तौर पे इसलिए एक्सपीरियंस का कह रहा था कि अब दराज पे मेरा पॉलिश का काम है। कितने कस्टमर्स ऐसे हैं जो इसकी मुझे तस्वीरें भेजते हैं कि ये हमारे ये बेड के ये जोड़ खुल गए हैं, या जो बेडरूम चेयर हैं, जो चनियोटी खासकर सॉलिड वुड की चेयर्स कहलाती हैं, उनके जोड़ जिस टाइम जून जुलाई गर्मी आती है, उनके जोड़ जो अच्छी लकड़ी ना लगी हुई हो, खुशक लकड़ी का ना बना हो, तो जून जुलाई में जाके उस लकड़ी का पता लगता है कि उनके जोड़ जो है ना वो जोड़ क्रैक बन जाते हैं, इस तरह के जोड़ खुल जाते हैं। ख़ासकर ये प्रॉब्लम जो है साइड टेबल के टॉप और ड्रेसिंग के टॉप में आती है। अच्छा, मैं अब इसकी फिलिंग आपको करके दिखाऊंगा। फिलिंग इसकी मैं इस पाउडर और गिल्लू के साथ करूँगा। फिलिंग ऐसी होगी कि इंशाल्लाह ये जो जोड़ है ये आगे कभी भी आगे नहीं चलेगा। और उसके बाद इसकी फिलिंग ऐसी होगी कि जितना मर्ज़ी है इसके ऊपर बेशक पानी रखें, जग गिलास पानी कोई चीज़ अगर गिरती है, कभी भी ये अपनी जगह से बिल्कुल भी जो है वो हिलेगी नहीं, दोबारा जो है वो ये क्रैक जो है दोबारा शो नहीं होगा। क्योंकि पुटीन वाला जो है, पुटीन लगा के वो पॉलिश लगा जाते हैं, वो सिर्फ वक्ती तौर पे जो है इस क्रैक को फिल कर जाते हैं। फिलिंग करना मकसद नहीं है। अब मैं इसको आपको क्रैक को इसको मैं काबू करके दिखाता हूँ कि इस लकड़ी को हमने यहीं पे अगर कि किसी बेड के ड्रेसिंग साइड टेबल टॉप्स में ये क्रैक पड़ गया है तो हमने इसको किस तरह काबू करना है। मैं कैमरा करीब करता हूँ और आपको ये सारा प्रोसेस करके दिखाता हूँ। अच्छा, ये क्रैक है, अब इसको मैं फिल करके दिखाता हूँ। ये इसी तरह लकड़ी में दोनों साइडों पे है ये क्रैक, इस साइड पे भी है, इस साइड पे आर पार है, नज़र आ रहा है दूसरी साइड पे। और ये शीट है, विनियर शीट है। इसके मैं एक साइड पे जो अगर यहाँ पे पाउडर डालूंगा तो नीचे निकल जाएगा, इसकी एक साइड पे जो है मैं मास्किंग टेप लगा लूँगा। मास्किंग टेप से इसको कवर करके ये मास्किंग टेप से एक साइड से इसको कवर कर दिया। ये आ गया अब इसकी दूसरी साइड। पहले इस साइड से मैं कवर करूँगा इसको, फिर दूसरी साइड से टेप उतार के फिर उसमें फिलिंग करूँगा पाउडर की, इसी तरह फिर उसे कवर करूँगा। इसी तरह ये 2 स्पॉट हैं शीट के अंदर हैं, ये इनको भी इसी के साथ अब कवर करके आपको दिखाता हूँ।
अगर आपके साइड टेबल और ड्रेसिंग के टॉप में फ़र्ज़ करें कि इस तरह के, तो उसका एक दराज निकाल के, ऊपर वाला दराज निकाल के अंदर से जो है नीचे मास्किंग टेप, उसमें मास्किंग टेप लगा के फिर ऊपर से उसकी फिलिंग करें। अगर आर पार क्रैक है, दूसरी साइड पे भी क्रैक नज़र आ रहा है। अब इसी तरह हमारी प्रोडक्ट है कि ये है जिम्सा ग्लू, ये सैंड पेपर है और ये पाउडर है। इन तीन चीज़ों के साथ ऐसी फीलिंग होगी कि ये सारी ज़िंदगी, बाकी तो ख़राब हो जाएगा, लेकिन ये जो इसका जोड़ है और ये इसकी फीलिंग हमने यहाँ पे करनी है, ये नहीं कभी सारी ज़िंदगी इंशाल्लाह ख़राब होगा। मैं ये फीलिंग करके आपको दिखाता हूँ। पाउडर से अच्छे से इसकी फिलिंग करनी है। अच्छा, पॉलिश वाले जो है, मैं आगे भी यही बात पहले बता रहा था कि उसके ग्लू वाली जो पुटीन है, एक्रेलिक की पुटीन जो है, उसके साथ फिलिंग की करते हैं। वो सिर्फ इस वजह से करते हैं कि हम जिस टाइम शॉप पे उन्हें कहते हैं ना, कोई इस तरह का कोई क्रैक अगर किसी लकड़ी में या किसी चीज़ में आ जाए, हम जिस टाइम उन्हें कहते हैं कि आप इस पाउडर के साथ ये करो, इसके साथ इसकी फिलिंग करो, उनके ना वहीं पे मुंह बन जाते हैं। वो सिर्फ इस वजह से कि इसकी रगड़ाई जो है ना, ये इतना हार्ड हो जाएगा, इतनी हार्ड ये लकड़ी नहीं होगी जितना हार्ड ये जॉइंट होगा। अभी मैं आपके सामने इसकी रगड़ाई करूँगा। इसके ऊपर जो है बेशक आप रंदा भी फेरें ना, तब जाके ये सेट होगा। ये रंदे का इतनी हार्ड हो जाएगा ये जॉइंट कि ये रंदे का ब्लेड जो है उसमें लाइन सी बना देता है, उसका ब्लेड की धारी जो है वो ख़राब कर देता है। इतना हार्ड ये, ऐसी ज़बरदस्त फीलिंग है इसकी। और इंशाल्लाह अगर कोई किसी जगह पे आपका क्रैक है, कभी भी इस जगह से नहीं ख़राब होगा। और ये क्रैक जो है आगे भी नहीं चलेगा। जिस तरह ये एक साइड से चलता चलता जो है आगे से आगे, आगे से आगे इसी तरह चलता गया। अब ये होगी इसकी फीलिंग। इसी तरह इसमें भी मैंने डाल दिया। इसकी सतह को ना आपने बराबर कर लेना, ज़्यादा इस तरह पहाड़ी की तरह ऊपर नहीं बनाना जिस तरह ये है, क्योंकि बाद में रगड़ाई बहुत मुश्किल होगी, उसमें काफ़ी दिक्कत होनी है फिर। कुछ ये जिस टाइम मैंने इसमें गिल्लू डालना है उस टाइम ये डाउन भी होगी इसकी सतह, मुझे ऊपर से भी कुछ इसमें ऐड करना पड़ेगा पाउडर। अच्छा, ये पॉलिश से पहले का प्रोसेस है। जिस टाइम कोई डार्क ब्राउन या ब्लैक पॉलिश आप करते हैं, उससे पहले अगर कोई कुर्सियाँ हैं या बेड की छोटी साइड है, किसी भी जगह पे क्रैक है, तो पहले आप ये फिलिंग कर लें, उसके बाद इसके ऊपर पॉलिश लगाएं। टचिंग की इसमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये होगी हमारी फिलिंग। ये मैंने ग्लू ले लिया, 5 किलो। ये इसी तरह इसके ऊपर ये ड्रॉपर से डालना है। और इसकी एक ख़ास ख्याल रखना है, एक तो आंखें ज़रा नज़र अपनी दूर रखनी है। ये देखिए किस तरह गर्म होके ऐसे जैसे इसको आग लग रही है, इतनी हीट ये छोड़ रहा। बिल्कुल आपने जो है ना इससे दूर रहना और इसको हाथ नहीं लगाना। अब इसके ऊपर जो है ये थोड़ा सा ना, जिस टाइम ये गिलू गया है तो थोड़ा सा पाउडर जो है वो डाउन हुआ है। अब इतनी इसकी तेज़ स्मेल है कि मेरी आँखों में इसका जो है ना वो ये धुआं सा आ रहा है। अभी इसी तरह एक एक कतरा, एक एक कतरा, एक एक कतरा डालता डालता जो है वो मैं आगे चलता जाऊंगा। इसके धुएं से खासकर अपनी आँखों को बचाना और हाथ ना लगे जिस टाइम तक ये गर्म है। इसी तरह थोड़ा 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 ऊपर इसके डालूंगा, क्योंकि वो जिस टाइम गिलू डाला है तो जॉइंट जो था वो अंदर, पाउडर जो है अंदर बैठ गया था। अब ये आपको पता है कि ये फ़ौरन खुशक हो जाता है। अब अब ये देखें, जोड़ जो है हमारा फिल हो गया। थोड़ा सा इसमें जो है इसके ऊपर मैं दोबारा, जहाँ से सतह मुझे डाउन लग रही है उस जगह पे जो है मैं दोबारा इसको यूज़ करूँगा थोड़ा सा। ये देखें कि धुआं किस तरह दे रहा है। ये एक साइड से जॉइंट कवर हो गया।
ये देखें, अभी इसकी रगड़ाई मैं करके दिखाता हूँ। इसी तरह अब इसको भी मैंने इसी तरह कवर करना है। अब इसकी हीट देखेंगे ये कितनी, इसको हाथ बिल्कुल नहीं लगाना फ़ौरन, हाथ में नहीं तो छाला बन जाएगा। हाथ का खास एहतियात करनी है, नज़र की भी जो है खास एहतियात करनी है कि बिल्कुल मुंह जो है चेहरा इसके ऊपर नहीं करना। इसकी सतह तकरीबन बराबर ही है। इसी तरह ये इस पर देखिए कितने ज़बरदस्त ये चीज़ है। पॉलिश वाले जो हैं वो इसी तरह गिलू का बना के या वो पाउडर सा उसकी फिलिंग कर देते हैं, गिलू वाली पुटीन की फुल फिलिंग कर देते हैं, उससे कभी भी ये जोड़ नहीं। फ़िलहाल आर्जी तौर पे वो आपको फिलिंग करके पॉलिश करके दे जाते हैं। क्योंकि कई कस्टमर का हमने देखा है कि रिव्यू में या चैट में जिस टाइम कई ख़वातीन आती हैं वो बताती हैं कि जी हमने कुछ दिन पहले पॉलिश वाले से करवाया था, लेकिन ये 1 मंथ ही गुजरा तो ये दोबारा से ये प्रॉब्लम बन गई है, वो सारी पुटीन दोबारा निकल गई। तो वो आर्जी काम वक्ती तौर पे सिर्फ अपना वो ख़र्चा बनाते हैं और वो उनको टिप टॉप करके दे जाते हैं, जो पायदार काम है वो नहीं करते। अब ये देखें, ये मेरे दोनों जॉइंट जो हैं ये फिल हो गए हैं। इधर देखें, ये चीज़ अब इसकी मैं ये साइड टेप उतारूँगा, नीचे वाली जो साइड थी, अब इसको मैं फिल करूँगा इस साइड से। इसी तरह पाउडर की अच्छी तरह भराई कर लेनी है इसके अंदर। पाउडर इसके अंदर अच्छे से फिल करके फिर ऊपर से ग्लू डालना है इसमें। फिर कह रहा हूँ ख़ास एहतियात करनी है कि अपने हाथों को जो है वो बचाना है। फ़ौरन उसके ऊपर जो है जिस टाइम ये फास्ट ग्लू ऊपर लगाना है, अपना हाथ फ़ौरन नहीं उस पर लगाना कि कहीं फ़ौरन उसे दबाना है या कोई दबाने लग जाए, इस चीज़ की ख़ास एहतियात करनी है। ये हो गई हमारी फीलिंग। ये ख़ासकर जो चिन्योटी सेट है उनमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, जिसमें टॉप लकड़ी के लगे हुए होते हैं उसमें, क्योंकि सही खुशक लकड़ी ना हो तो जिस टाइम जून जुलाई की गर्मी पड़ती है तो उस टाइम इन टॉप में जो है ना लकड़ी सुंगड़ने लग जाती है, सुकड़ती है वो, और वो फिर अपनी जगह छोड़ती है। क्रैक जिस जगह से लकड़ी नरम हो, पहले कोई ज़रा सा अंदर कोई खोड़ वगैरह हो, वहाँ से वो बस क्रैक देना शुरू कर देती है। और ये इस पे दराज पे कितने मेरे कस्टमर ऐसे हैं जिन्होंने मुझे तस्वीरें भेजी हुई हैं जिसमें बेड की जो छोटी साइड है उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम बनी हुई है, ऊपर से सारी छिलके से उतरे हुए हैं, उसकी छोटी साइड की जो चपटी लगी हुई होती है। उसके लिए ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है कि अगर पॉलिश से पहले आप एक बार ये काम करके उसके ऊपर पॉलिश कर दें, मुझे पूरी उम्मीद है कि इंशाल्लाह सारी ज़िंदगी वो छोटी साइड की जो ये ऊपर की चपटी है ये नहीं कभी ख़राब होगी, ना उसके कुछ छिलके से उतरेंगे। जैसे मर्ज़ी है उसको इस्तेमाल करें। लेकिन ये हो गया, ये जोड़ की फिटिंग होगी। अब इसकी रगड़ाई होगी। ये 7 रेगमार का पीस है, इसमें इससे मैं रगड़ाई करूँगा। रगड़ाई जो है वो इसी तरह पहले मैं दूसरी साइड जो खुश्क साइड है उससे कर लेता हूँ। ये देखें, जिस टाइम ये आप रगड़ाई करेंगे आप हाथ लगा के देखेंगे कि सतह इसकी बराबर होगी। अगर किसी जगह पे कुछ स्पॉट अभी भी रह गया तो दोबारा इसको आप यूज़ कर सकते हैं सिर्फ उसी जगह पे। अब मैं रगड़ाई करूँगा तो फिर मुझे पता लगेगा कि ये किस जगह से अभी इसकी सतह बराबर नहीं हुई, थोड़ा सा अप है या डाउन हो गया। अब ये सतह इसकी यहाँ से बिल्कुल बराबर हो गई है, ये इतनी जगह से। ये हल्का सा ये इस जगह पे स्पॉट है, यहाँ पे दोबारा ज़रा सा यहाँ पे फास्ट ग्लू इसी तरह डाल के ऊपर से पाउडर डाल के दोबारा इसकी भराई करके रगड़ाई कर दें सिर्फ इसी जगह से। बाकी ये जॉइंट जो है बिल्कुल कवर हो गया। इसी तरह हम इसकी दूसरी साइड की जो
ये जो विनियर शीट है इसकी मैं रगड़ाई करता हूँ। अब ये एक मैंने ये वाले इसकी रगड़ाई की है, इसकी सतह बिल्कुल बराबर हो गई है। इसी तरह में इस पर पॉलिश का हाथ लगेगा। अब ये चीज़ देखें, ये चीज़ आपके सामने है, ये जिस तरह जॉइंट कवर की है, एक साइड से मैंने रगड़ा है, एक साइड से करके आपको दिखा दिया, मकसद था समझाना आपको। ये इंशाल्लाह ये ऐसा जोड़ कवर हुआ है कि ये सारी ज़िंदगी ये जॉइंट यहाँ से नहीं खुलेगा। बेशक इसके ऊपर हथौड़ियाँ मार के चेक कर लें, जैसे मर्ज़ी है चेक करें। अगर आप बेड की छोटी साइड की ऊपर की जो पट्टी है, अगर उसके ऊपर ये आप यूज़ कर लेते हैं, उसके जो छिलके उतरे हुए हैं या वो चपटी ख़राब हुई हुई है, तो वो सारी ज़िंदगी जो छोटी साइड है वो नहीं ख़राब होगी। ये थी मेरी आज की वीडियो। इसमें मैंने काफ़ी कस्टमर्स को काफ़ी अरसे से मैंने पेंडिंग रखा हुआ था कि जी आपको ये जो जोड़ फिलिंग की वीडियो में छोटे छोटे उन्हें वैसे तो तरीक़ाकार उन्हें समझाता रहता था व्हाट्सएप पे, लेकिन ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद था कि मैं एक बार प्रॉपर वीडियो बना के ये चीज़ उन्हें समझाऊँ कि किस तरह इस क्रैक की फिलिंग करनी है और बाद में ये ऊपर जो है इसकी रगड़ाई वगैरह करके इसकी सतह बराबर करनी है। और जो सेफ्टी है वो भी मैंने बता दी कि फ़ौरन गिलू फेंक के आपने जो है फिंगर नहीं लगानी और चेहरे को बिल्कुल ऊपर नहीं करना है। यहाँ से हीट निकलती है, जो धुआं निकलता है, उससे आपने बचना है। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और फर्नीचर से रिलेटेड किसी भी किस्म की जो प्रॉब्लम, किसी भी किस्म की प्रॉब्लम, पॉलिश की प्रॉब्लम हो, कोई लकड़ी को कीड़ा लग गया हो, स्योंक लग गई हो, लकड़ी फिर रही हो, टेढ़ी हो रही हो, उसके अलावा इसी तरह जोड़, क्रैक, पॉलिश का कलर आपने चेंज करना हो, शाइन डल हो गई हो, या फर्नीचर को मैट में करना हो, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और जो हमारा स्टोर है दराज पे ऑनलाइन, उस पर आपको फर्नीचर से रिलेटेड एक एक प्रोडक्ट, एक एक चीज़ तैयार हालत में मिलेगी और बाकायदा इसी तरह वीडियो के साथ जो है वो आपको जिस प्रोडक्ट सारी मिलेंगी। तरीका इस्तेमाल भी हम उसमें आपको बताएंगे। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।